इसके अलावा एक और मशीन होती है जिसको हम लोग नेबुलाइज़र कहते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि जिन लोगों को खांसी होती है या दमा होता है या जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है वो इसका इस्तेमाल करते हैं। नेबुलाइज़र बेसिकली एक ऐसी मशीन होती है जो दवा को जो उसके अंदर डाली जाती है उसको एक आबी बुखारात की शक्ल दे देती है, जो कि हमारी सांस की नालियों में जाकर हमारे फेफड़ों की नालियों में पहुँचते हैं और वो नालियाँ जो किसी भी वजह से सिकुड़ी हुई होती हैं वो खुल जाती हैं और जब वो खुल जाती हैं तो हमें सांस लेने में बहुत ही आराम महसूस होता है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ये नेबुलाइज़र जो है आप अपने घर पे रखें, इसको इस्तेमाल करने का तरीका सीखें ताकि खुदा न खास्ता कभी खांसी होती है तो आप नेबुलाइज़र को इस्तेमाल करके आप अपने सांस लेने के अमल को आसान कर सकें।